यार, आज ही जुकाम होना था। वैसे नानी बोलती है कि खुली आंखों से छींकना नहीं चाहिए, आंखें बाहर आ जाएगी। ऐसा है क्या? Nope, it's just a myth. But don't try this, okay? I'll tell you why. छींकना आपकी बॉडी का एक मैकेनिज्म है टू रिमूव जर्म्स आउट ऑफ योर बॉडी। एक छींक के साथ आप 1,00,000 जर्म्स को अपनी बॉडी से बाहर फेंक रहे हैं विद द स्पीड ऑफ 100 माइल्स पर आवर। अब आपकी आंखें बंद इसलिए होती है क्योंकि जब आपका ब्रेन आपके नोज़ को सिग्नल भेजता है टू स्नीज, आपकी आंखों को भी सिग्नल जाता है टू ब्लिंक। अब ऐसा नहीं कि आप खुली आंखों से नहीं छींक सकते, द ओनली प्रॉब्लम इज इट्स जस्ट वर्किंग अगेंस्ट योर रिफ्लेक्स एक्शन। ट्राई करके देखो, नहीं, इट विल क्रिएट द प्रेशर ऑन योर आइज। हाउएवर, आई एम श्योर कि आपके भी कुछ मिथ्स रहे होंगे रिगार्डिंग स्नीजिंग। डू लेट मी नो इन द कमेंट सेक्शन।